साउंड स्पेस में ट्रैवल नहीं कर सकती है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि स्पेस में चीजें आवाज नहीं करती हैं। गैस के पॉकेट्स, नेब्यूला, यहां तक कि ब्लैक होल के चारों ओर घूमती गैस से निकलती रेडियो वेव्स की मदद से हम यूनिवर्स की आवाजों को सुन सकते हैं। चलिए स्पेस की कुछ अद्भुत साउंड सुनते हैं। Earth. तो यूनिवर्स की कौन सी साउंड आपको पसंद आई? ऐसे और अद्भुत वीडियोस के लिए हमारे चैनल स्टेलर टेलर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।